नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी। अब है ये कौन बोला? ये हल्का कहाँ देखता है? इधर देख, इधर। अरे मेरे को 12,000 का एक पीसी बिल्ड करने का है। उसमें मेरे को पबजी मोबाइल खेलने का है, थोड़ा सा CS:GO और GTA 5 भी खेलने का है, और रात में सही बता रहा हूँ, बहुत ही उद्यमी बाला क्या तू। देख देख, ऐसे काम नहीं करते, पिट पिट आ जाएगा किसी से, माना कर। डैडी प्लीज बिल्ड मी अ पीसी। ये कहाँ हाथ लगा रहे रे? नहीं नहीं नहीं, देख भाई देख, नहीं नहीं, ये नहीं हो रहा, नहीं नहीं भाई। तो इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि सॉरी जिसके कानों में से खून आ रहा है, जिसको एक कानों से सुनाई नहीं दे रहा है, मैं खुद इस चीज का शिकार बन चुका हूं अभी। बट जोक्स असाइड गाइस, आज हम बिल्ड करने वाले 12,000 रुपीज के अंदर एक पीसी जो कि आपको पबजी मोबाइल के अंदर बहुत ही स्मूथ फ्रेम रेट देगा, साथ ही साथ CS:GO और GTA 5 भी बहुत अच्छे फ्रेम रेट्स के साथ रन करके देगा। तो विदाउट एनी फर्दर अडू, लेट्स बिगिन विद द लिस्ट। सो गाइस, इस बिल्ड के अंदर हम बजट पे बहुत ही ज़्यादा टाइट रहने वाले हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी होने वाली है जो कि आपको सेकंड हैंड लेनी पड़ेंगी बाहर से, और कुछ चीज़ें आपको नई ऑनलाइन जाकर भी बाय करनी पड़ेंगी। सब चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जो कि आप ऑब्वियसली ऑनलाइन बाय कर सकते हो। ऑफलाइन दुकान का तो लिंक देने नहीं वाला मैं आपको, ठीक है? तो प्लीज डू योर ओन रिसर्च एंड फाइंड द बेस्ट प्राइस फॉर ईच एंड एवरी प्रोडक्ट यू कैन। तो गाइस, आ जाते हैं हमारे मदर बोर्ड पर, यानी कि माता बोर्ड पर। तो गाइस, इस बिल्ड के लिए जो मदर बोर्ड यूज करने वाले हैं वो होने वाले एक G4 का मदर बोर्ड। आई प्रेफर फॉर यू टू गो फॉर अ गीगाबाइट वाला मदर बोर्ड। अगर आप ऑनलाइन इसको नया लेने की कोशिश करोगे तो आपको अराउंड 4,000 के अराउंड मिलेगा, और ये चीज़ हमारे बजट में फिट होने वाली है। ऑलमोस्ट हमारा आधा बजट ये चीज़ खा जाएगी। तो इसलिए यू विल हैव टू फाइंड अ गुड डील फॉर योरसेल्फ। एक सेकंड हैंड मदरबोर्ड G4 आपको अच्छा बहुत ही आसानी से मिल जाएगा 1.5K के अंदर। मैंने खुद एक G4 मदरबोर्ड लिया था इसी प्राइस रेंज के अंदर। ब्रांड्स यू कैन आइदर गो फॉर ASUS और गीगाबाइट, जस्ट गेट एनीथिंग, इवन अ डेल वुड वर्क, बट मेक श्योर कि वो एक रेप्यूटेड ब्रांड का और एक अच्छी कंडीशन के अंदर हो। आई लर्न दैट द हार्ड वे। अगर आपने मेरा पिछला पॉडकास्ट नहीं सुना है तो आपको नहीं पता होगा, तो प्लीज आई कार्ड्स में उसका लिंक है, प्लीज जाकर पिछला एपिसोड चेक कीजिए उस पॉडकास्ट का। ये वाली वीडियो कहीं नहीं जा रही है। अबे मैं मजाक थोड़ी कर रहा हूँ, सही में जाके देखो भाई। क्या अबे चल यार, चल मत देखो भाई, मत देखो। बढ़ते हैं आगे। बहुत ही ढीठ वालों को तुम, सही बता रहा हूँ। तो गाइस, इसी के साथ साथ आ जाते हैं हम हमारे मदरबोर्ड के दिमाग पर। मदरबोर्ड मतलब कंप्यूटर के दिमाग पर, यानी कि CPU। तो गाइस, यहाँ पर भी काफी बड़ी रेंज है जिसमें से आपको चूज करना पड़ेगा। आई वुड रिकमेंड यू टू गो फॉर एनी कोड टू कोड यू कैन फाइंड ऑफलाइन और इवन ऑनलाइन। अगर आप ऑनलाइन बाय करना चाहते हो एक कोड टू कोड Q9660, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। 1,500 के अंदर आपको मिल जाएगा। टोटली इस बजट के अंदर बैठ जाएगा आपका ये प्रोसेसर जो है। AliExpress से आपको मंगाने पड़ेगा, लिंक इतने डिस्क्रिप्शन, गो एंड चेक इट आउट। द थिंग इज दैट दिस इज अ क्वाड कोर प्रोसेसर एंड दोस 2 एक्स्ट्रा कोर्स रियली हेल्प अ लॉट। तो गाइस, इसी के साथ साथ आ जाते हैं हम हमारी रैम पर, रैंडम एक्सेस मेमोरी। यहाँ पर कोई इतनी ज़्यादा बड़ी खोज भी नहीं करनी पड़ी हमको, सिर्फ एक 4 GB की DDR3 2 डिम्स ले आओ आप कहीं से भी पकड़ के। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं। 1.5K की आपको वो भी मिल जाएगी 4 GB, लेकिन सिंगल डिम मिलेगी। अगर आपको डुअल चैनल रन करना है तो आपको 2 GB की अलग अलग डिम्स लेनी पड़ेंगी। तो यू कैन गेट दैट, नो वरीज। और गाइस, इसी के साथ साथ हम आ जाते हैं हमारे पावर सप्लाई यूनिट पर। हम यहाँ पर पावर सप्लाई यूनिट जो यूज़ कर रहे हैं, सर्कल का 400 वाट CPH698V12 आई गेस इट इज़। हम वो वाला PSU यूज़ करने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक है, यू कैन गो एंड चेक इट आउट। प्लीज़ अगर आप कोई भी PC बिल्ड कर रहे हो, डजेंट मैटर हाउ चीप इट इज़, हाउ फकिंग फिल्थी इट इज़, प्लीज़ मेक श्योर टू गेट ए गुड पावर सप्लाई। अगर आप उस PC को लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करने की कोशिश करें, और अगर आप अपने घर वालों की सावधानी चाहते हो तो, क्योंकि कभी कभी आपका कंप्यूटर बॉम्ब में भी तब्दील हो सकता है। तो प्लीज़ डोंट गो चीप ऑन द पावर सप्लाई। तो गाइस, अब आ जाते हैं हमारे स्टोरेज पर। यहाँ पर SSD का तो बजट था नहीं, तो हमने यहाँ पर सिर्फ एक SSD यूज़ करी है। वो भी यहाँ पर हमने तोशिबा या फिर Seagate की 500 GB की HDD यूज़ करी है। डिस्क्रिप्शन में आपको Seagate का लिंक मिल जाएगा, ऑनलाइन बाय कर सकते हो इस चीज़ को आप जाकर। और
इसी के साथ साथ हम आ जाते हैं हमारे फाइनल कंपोनेंट के ऊपर, जिसका तुम सभी को बेसब्री से इंतजार था। ग्राफिक्स कार्ड यानी कि जीपीयू, ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट। हम यहाँ पर यूज़ करने वाले एसोस का GTX 1050 1 GB वाला मॉडल 2700 रुपीज़। हाँ बिल्कुल, मात्र 2700 रुपये में आपको ये अली एक्सप्रेस पर मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यू कैन गो एट बाय इट राइट फकिंग नाउ। अब गाइस, इन सब चीज़ों को खरीदने के बाद भी आपके पास कुछ पैसे बचे हैं, यानी कि एग्जैक्टली बात करूँ तो 2483 रुपीज़ अभी भी आपकी जेब में बचे हैं। तो इनका आप क्या करोगे? या तो आप इनसे एक सेक्सी सा गेमिंग कैबिनेट ले सकते हो, या फिर एक गुड गेमिंग माउस और एक कीबोर्ड ले सकते हो, या फिर अपने GPU को 1050 से 750 Ti में तब्दील कर सकते हो, जस्ट लाइक अ पोकेमॉन। तो गाइस, आई हैव एक्चुअली ट्राइड दिस थिंग आउट। मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं इस चीज़ को बेंचमार्क करके दिखाऊं, बट आई कैन गिव यू आइडिया। You will get at least 60 fucking FPS on medium settings on PUBG Mobile, 1080p I'm talking about, and GTA 5 will run just as good. साथ ही साथ CSGO is no brainer। आपको obviously 120 FPS से ज़्यादा FPS मिलने वाले हैं इस बिल्ड के ऊपर बिना किसी प्रॉब्लम के, be it 128 tick सर्वर और 64 tick सर्वर। तो guys, this was today's video. I hope you guys liked it. अगर तुम लोगों को ऐसी और वीडियोस देखनी है तो प्लीज सब्सक्राइब टू दिस चैनल है यार। सब्सक्राइबर्स बढ़ा दो यार, व्यूज नहीं मिल रहे यार, दुख ही दुख। उठ जाता हूँ मैं बेट। और साथ ही साथ प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डालिए। सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं, कोई भी सजेशन मिल ले जिससे मैं अपनी वीडियोस को इम्प्रूव कर सकूं, प्लीज़ ड्रॉप डाउन इन द कमेंट सेक्शन बिलो। और प्लीज़ गालियाँ मत दो यार, प्लीज़। दिस वाज टेक फ्रेम एंड आई एम साइनिंग आउट।